हे गाइस, तो मेरा मामाअर्थ का पार्सल डिलीवर हो गया है। तो मुझे जल्दी से इसको अनबॉक्सिंग करनी है आप लोगों के साथ और देखना है कि इसके अंदर क्या क्या प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुए हैं। एक पार्सल और रिसीव होना था बट वो डिले हो गया है, तो नो प्रॉब्लम, हम तब तक इसकी अनबॉक्सिंग करके देख लेते हैं इसमें क्या क्या रिसीव हुआ है और फिर वो पार्सल रिसीव होगा तो उसकी भी अनबॉक्सिंग आप लोगों के साथ करेंगे। तो चलिए जल्दी से खोल लेते हैं। पहला जो मिला है मुझे प्रोडक्ट वो है उपटन बॉडी स्क्रब, टैन रिमूवल के लिए बहुत अच्छा है। सेकंड, जेल फॉर्म में इंडियन सनस्क्रीन हाइड्रा जेल है, जेल फॉर्म में सनस्क्रीन रिसीव हुई है। और थर्ड मुझे रिसीव हुआ है विटामिन सी का फोमिंग फेस वॉश। तो ठीक है गाइस, बाय बाय।